हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी। टीएसबी टेक्निकल यूट्यूब चैनल में एक और बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का। फ्रेंड्स, मेरी इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, एक और बार आपके लिए लेके आ गया हूं अपनी नई वीडियो, जो कि वीडियो बहुत धमाकेदार होने वाली है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक ट्रैक्टर एम्पलीफायर बना के दिखाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए एक ट्रैक्टर एम्पलीफायर बना के दिखाने वाला हूँ। किस तरीके से बनाया जाता है, चलिए फ्रेंड्स वीडियो में देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये ट्रैक्टर एम्पलीफायर जिसका मैंने पिछली वीडियो में रिव्यू किया था, इस कैबिनेट का। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने जो बोर्ड लगाया है वो आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ। उससे पहले आपको बता देता हूँ कि जो इसका फ्रंट लुक है वो कैसा लग रहा है। फ्रेंड्स, कमेंट में मुझे बताइए। जो इसके मैंने ये वॉल्यूम लगाए थे वो चेंज कर दिए हैं, वो अपने तरफ से लगाए हैं ताकि जो इसका लुक है वो बहुत ही शानदार लगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रंट लुक है। ये बेस का यहाँ पे वॉल्यूम लगा है एंड यहाँ पे ट्रेबल है, ये हमारा मेन वॉल्यूम हो जाता है इसका। और ये हमारा कार्ड लगा हुआ है जिससे आप ब्लूटूथ एंड यूएसबी, यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और ऑक्स का ऑप्शन भी दिया गया है इसमें। यहाँ मैं बैक साइड से दिखा दूँ तो यहाँ हमारा एक फ़ैन अटैच किया है मैंने यहाँ पर, और यहाँ पे हमारे स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स, ये हमारा मेन वायर है। अब मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, इसमें कौन सा बोर्ड लगाया है मैंने। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो इसमें मैंने एम्पलीफायर बोर्ड यूज़ किया है। आप देख सकते हैं एक ट्रैक्टर एम्पलीफायर बोर्ड है जो कि 12 वोल्ट डीसी से चलता है एंड इसकी आप वोल्टेज देख सकते हैं यहाँ पे 12,400 वोल्ट का ये बोर्ड है। जो एक्चुअल वोल्टेज होती है फ्रेंड्स वो होती है 200 वाट, या आप इसे 300 वाट पे आउटपुट ले सकते हैं। जो यहाँ पे कंपनी ने हमें प्रिंट करके दी गई है, ये हमारी ऐसी PMPO में होती है। फ्रेंड्स, इस पर ज़्यादा ध्यान न दें। एंड मैं आपको बता दूं, इसके अंदर एक बेस टेबल बोर्ड दिया जाता है जो कि इससे ऑलरेडी कनेक्टेड आता है। एंड इसमें मैंने एक फ़ैन अटैच किया है, आप देख सकते हैं। फ़ैन की भी मैंने वायरिंग इस BT बोर्ड से करी है जो कि 12 वोल्ट से चलेगा फ़ैन। एंड जो इसका ऑन ऑफ स्विच है आप देख सकते हैं, ऑन ऑफ स्विच यहाँ से हमारा जो एम्पलीफायर है ऑन ऑफ होगा। ऑन ऑफ के कनेक्शन भी मैंने इस बोर्ड से कर दिए हैं। अगर आपको इसके पूरे कनेक्शन चाहिए, एक एक डिटेल चाहिए, तो फ्रेंड्स मेरे को कमेंट में आप कर सकते हैं, कमेंट करके मेरे से बोल सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। तो फ्रेंड्स, चलिए इसका आउटपुट देखते हैं वीडियो में, आउटपुट कैसा है इसका। इस एम्पलीफायर को चलाने के लिए हमें 12 वोल्ट DC कन्वर्टर या बैटरी की आवश्यकता होगी। तो या तो बैटरी से चला सकते हैं या कन्वर्टर ले सकते हैं। मैं इसको चलाने के लिए यहाँ पे अपना कन्वर्टर ले रहा हूँ जो कि 12 वोल्ट 50 एम्पियर का कन्वर्टर है। AC DC कन्वर्टर ले सकते हैं आप इसके लिए। अगर आपको पूरा आउटपुट चाहिए, ये ज़्यादा हैवी लोड पर चला रहे तो आपके लिए बेस्ट है 50 एम्पियर की पावर सप्लाई, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं हाईलाइट की मैंने यहाँ पे पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ इसको चलाने के लिए। तो फ्रेंड्स, चलिए इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ ऑलरेडी मैंने वायर कनेक्ट कर रखे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर L और N लिखा हुआ है। L और N में हमारे जो मेन 220 240 के वायर जो हमारे हैं वो यहाँ पर कनेक्ट करने, और जो हमारे एम्पलीफायर से वायर आ रहे हैं, मेन वायर हैं जो माइनस और एक प्लस, इस तरीके से यहाँ पे अटैच कर देना है। आप देख रहे होंगे SMPS में -V लिखा है और V+ लिखा है। तो V+ में एम्पलीफायर के प्लस वाले वायर जुड़ेंगे और V- में एम्पलीफायर के माइनस वाले वायर जुड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए जल्दी से इसे कनेक्ट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पावर सप्लाई मैंने एम्पलीफायर से अटैच कर दी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर मेन वायर मैंने इस तरीके से जोड़ दिए हैं L और N में, न्यूट्रल एंड फेस में। एंड जो हमारे ये पावर सप्लाई के जो हमारे DC आउटपुट के वायर है वो यहाँ पे मैंने एम्पलीफायर से कनेक्शन कर दिए हैं, इसका प्लस और माइनस में। तो ये कनेक्शन आपको ध्यान से देख कर करना है, अगर आपने गलत वायर जोड़ी तो आपके कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो चलिए, तो फ्रेंड्स चलिए इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। अब टेस्टिंग करने के लिए मैं यहाँ पे अपना ये सबवूफर ले रहा हूँ टेस्टिंग के लिए, जो कि 600 वाट RMS पावर का है। तो चलिए गाइस, इसके कनेक्शन मैंने ऑलरेडी कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। मैं आपको तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सारे कनेक्शन कर दिए हैं, आप देख रहे होंगे। यहाँ सबवूफर के कनेक्शन भी मैंने एम्पलीफायर से कर दिए हैं। ये तो दिखा तो रहा नहीं है, बस सीधे यूँ बना रहा है। यहाँ पे वो दिखा कैमरे से पकड़ लिया, यूँ दिखा यहाँ पे सबवूफर कनेक्शन, वो आपका साइड चल मैं खुद कर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सारे कनेक्शन कर दिए मैंने, आप देख रहे होंगे। सबवूफर कनेक्शन भी मैंने
एम्पलीफायर से कर दिया है। और यहाँ मैंने पावर सप्लाई 50 एम्पीयर की यूज़ की है, जैसे कि मैंने बताया था। यहाँ मैंने मेन बोर्ड में यहाँ पे सप्लाई के वायर लगा दिए हैं। अब चलिए इसका एक साउंड टेस्ट करते हैं, और इसको करता हूँ मैं ऑन यहाँ से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पावर सप्लाई मेरी ऑन हो गई है। और चलिए अब यहाँ पर मैं एम्पलीफायर को ऑन करता हूँ यहाँ से। आप देख लोगे फैन ऑन हो चुका है, और हमारा जो ब्लूटूथ है वो भी क्लियर हो गया है। चलिए अब मैं आपको एक NCS सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ उसमें। तो फ्रेंड्स चलिए पहले मैं सबवूफर को अपने हाथ में ले लेता हूँ। अब चलिए सॉन्ग प्ले करता हूँ। सॉन्ग प्ले कर दिया है मैंने यहाँ से। चलिए बेस बढ़ाता हूँ। आप देख सकते हैं क्या पंच आ रही है इसमें। सो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी आपको? वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करें। चैनल पर न्यू आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।